नमस्कार दोस्तों। अगर गले में खराश या हल्की खांसी हो रही है तो ये आसान बातें अपनाएं। सामान्य कारण: ठंडी चीजें ज्यादा खाना, मौसम बदलना, वायरल इन्फेक्शन, धूल या प्रदूषण। क्या करें? गुनगुना पानी पिएं, भाप स्टीम लें, ज्यादा ठंडी चीजें अवॉइड करें। गले को आराम दें। अगर खांसी 1 हफ्ते से ज्यादा रहे, तेज बुखार या सांस में दिक्कत हो तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें। यह वीडियो केवल जानकारी के लिए है। सिंपल डॉक्टर गाइड को लाइक और सब्सक्राइब करें।